नमस्कार दोस्तों, हमारे प्रदीप ई रिक्शा में आपका दोस्तों स्वागत है। आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारे पास एक गाड़ी अभी आई है। इसमें दोस्तों आवाज़ आ रही थी खटर खटर बहुत तेज़। तो दोस्तों हमने इसकी मोटर अभी खोली है और इसमें देखते हैं इसमें फॉल्ट क्या था। दोस्तों आप देख सकते हैं, तो ये देख सकते हैं दोस्तों, इसकी सापट जो कट गई, बिल्कुल ऐसा लगता है चून काट दी हो। गाड़ी चलाओ जरा, देखिए दोस्तों की सापट कट गई है। बहुत ठीक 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 देखते दोस्तों, गाड़ी इसकी मोटर सही है। सापट हमारी बहुत ख़राब हो चुकी है, फिर हम नई सापट डालेंगे। बंद कर दो गाड़ी। देखिए बिल्कुल चून काट चलता, चून खुद दी हो। ठीक है, तो दोस्तों हमने अभी सापट निकाली है इसकी। ये वाली सापट दोस्तों हम लगाएंगे में। ये देखिए दोस्तों, हम लेके आए अभी ये वाली सापट 1000 वाट की दोस्तों सापट है ये देखिए दोस्तों, ये हमारी सापट सही है 1000 वाट की। आप देख सकते हो। तो जब हम लगाएंगे अभी दोस्तों अपनी नई मोटर में, ये वाली हमारी दोस्तों सापट कट गई थी, बिल्कुल चुभन काट दी है। जब मोटर हमने अभी खोली थी, आप देखते हैं दोस्तों, हमने नई सापट लगा ली इसमें। ये देखिए दोस्तों, ये हमने नई सापट लगा ली इसमें। अब मोटर फिटिंग करेंगे हम। लेफ्ट बॉल पर ठीक है। ये मिस्त्री ने सापड़ लगाई है इसमें। ना बोलो और जब मिस्त्री का चेहरा देखो, कभी ऊपर खड़े हो दो ना, खड़े हो। सही, बहुत बढ़िया बंदी है, बहुत बढ़िया बंदी है। हाँ, हाँ जी, अपने दिखाई है, ये बनाएगी। उनकी वीडियो देखेगी फिर पे आके बैठ के। हाँ, इसकी गारंटी क्या है? बता दो। सब बात तो कर लेते। ये रिक्शा तुम्हारे कने आने को बहुत दिनों से बेताब था। आज ही कल कर रही है, हाँ? आज ही कल कर रही है।